Hello everyone, in this class I will talking about next colligative property, that is depression of freezing point. As already defined in the last class, what do you mean by colligative property? Colligative properties are those property which depends on the number of solute particles. Now before start this colligative property, first we know about freezing point. Freezing point of a substance is the temperature at which the solid and the liquid form of the substance are in equilibrium, means liquid solvent and solid solvent are in equilibrium with each other. As you very well know, what do you mean by equilibrium? At equilibrium there will be no change. Whatever is the amount of liquid solvent and whatever is the amount of solid solvent will not change as temperature remains constant. Clear? Which means if we talking about ice, ice means 0 degree Celsius, here temperature is 0 degree Celsius. When it is in equilibrium with liquid water, so it is also at 0 degree Celsius. If in that case, agar temperature yahan pe water ka badh jata hai, to phir ice starts melting. So the temperature at which both liquid water and solid water, means ice, can coexist is the freezing point of that liquid. At that point we can also say that the temperature at which solid and liquid form of a substance have the same vapor pressure, at a freezing point both liquid water and solid water have the same vapor pressure. So using this freezing point we start our colligative property, that is depression of freezing point. Now let's see. As you know, when a non-volatile solute is added to a volatile solvent, then vapor pressure of solvent in solution decreases. जब भी हम pure solvent में non-volatile solute डालते हैं जो कि vapors नहीं बनाता, तो जो vapor pressure होता है solution का, वो decrease हो जाता है. Vapor pressure decrease होने से, hence to equate the vapor pressure of solution to that of solid solvent, as we discuss in freezing point, the solution is required to cool to a relative lower temperature. सोल्यूशन और कम टेम्परेचर पे फ्रीज होगा, बिकॉज लोअर द टेम्परेचर लोअर इज द वेपर प्रेशर, एंड सोलिड सोलवेंट है वेरी लेस वेपर प्रेशर. तो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ अ सोल्यूशन बाई एडिंग नॉन वोलेटाइल सोल्यूट डिक्रीजिज. जिस टेम्परेचर पे वो फ्रीज, प्योर सोलवेंट जिस टेम्परेचर पे फ्रीज हो रहा था, उससे कम टेम्परेचर पे फ्रीज होगा सोल्यूशन. सो बाई एडिंग नॉन वोलेटाइल सोल्यूट इन टू अ प्योर सोलवेंट, जो द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सोल्यूशन डिक्रीजिज, then that decreases is known as depression of freezing point. Now if we have pure, let us take, if we have pure water, freezing point of pure water 0 degree Celsius. When a small amount of non-volatile solute added into it, non-volatile solute means salt, agar hum thoda sa salt add kar de, तो लेट फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीजेज बाय -1 डिग्री सेल्सियस. अगर हम थोड़ा सा और सोल्ट ऐड करेंगे, देन फ्रीजिंग पॉइंट फर्दर गो ऑन डिक्रीजिंग, -2 डिग्री सेल्सियस. बाय एडिंग मोर सोल्ट, फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीजेज बाय -3 डिग्री सेल्सियस. तो टेम्परेचर गोज एंड गोज ऑन डिक्रीजिंग, देन ऑन एडिंग नॉन वोलेटाइल सोल्यूट, दैट इज सोल्ट. So temperature goes on decreasing is a fact that we study here is the depression of freezing point. Let when freezing point of pure solvent is TF naught, freezing point of solution is TF, then how much lowering in freezing point occurs can be expressed as depression of freezing point delta TF, TF naught minus TF. Here TF naught, freezing point of pure solvent, as we take pure solvent water, then we put here 0 degree Celsius and in Kelvin 273 Kelvin. TF, freezing point of solution, that change is very very small. जो change होता है बहुत small होता है. Depression of freezing point जो change आता है ये very very small. Now next, here we see a graph which show the variation of vapor pressure of pure solid solvent, liquid solvent or solution plotted against temperature. Here on x-axis temperature is here, on y-axis vapor pressure is here.
Now let's see this graph. In this graph, the curve AB represent the curve for pure solvent. Here A, pure solvent, as we know, as temperature decreases, vapor pressure decreases. A से अगर यहाँ पे लिक्विड है, जैसे टेम्परेचर घटाया तो वेपर प्रेशर गोज ऑन डिक्रीजेस, टेम्परेचर डिक्रीज किया, वेपर प्रेशर अगेन गोज ऑन डिक्रीजेस, टेम्परेचर डिक्रीज किया, देन अगेन गो टू डिक्रीजेस. एट पॉइंट बी, एट दैट पॉइंट वेपर प्रेशर डिक्रीजेस शार्पली विद डिक्रीज ऑफ टेम्परेचर. एट दैट पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ लिक्विड सोलवेंट अचीव. आफ्टर दैट लिक्विड सोलवेंट विल सोलिडिफाई. तो एट दैट पॉइंट बी पॉइंट सोलिड सोलवेंट और लिक्विड सोलवेंट कैन को एग्जिस्ट एंड दे हैव सेम वेपर प्रेशर. जैसे कि लाइन से देखिए, इस पॉइंट बी पे लिक्विड सोलवेंट और सोलिड सोलवेंट का वेपर प्रेशर सेम है. एट दैट पॉइंट ये जो पॉइंट होगा, इसके कोरोस्पोंडिंग जो टेम्परेचर होगा वो क्या होगा, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ प्योर सोलवेंट. ठीक है, अब ये देखिए, अगर हम इस लिक्विड सोलवेंट में नॉन वोलेटाइल सोल्यूट डालते हैं, स्मॉल अमाउंट ऑफ नॉन वोलेटाइल सोल्यूट, तो क्या बन जाएगा सोल्यूशन. सोल्यूशन का वेपर प्रेशर प्योर सॉल्वेंट से कम होगा, तो इसका जो कर्व होगा वो इसे नीचे आएगा एज रिप्रेजेंटेड बाय डीई कर्व. इसमें अब आप सेम टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा. इस पॉइंट पे आके जो ये पॉइंट के क्रोस्पोंडिंग टेम्परेचर होगा, ये क्या हो जाएगा, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सोल्यूशन, जो कि आप देखिए कम है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ प्योर सोलवेंट से. और कितना कम है, दैट चेंज कैन बी मेजर्ड एज डेल्टा टी एफ. डेल्टा टी एफ, टी एफ नोट माइनस टी एफ, ये वैल्यू ज़्यादा है और ये कम है, तो यहाँ से जो डिफरेंस आएगा वो हमें बताएगा डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट. क्लियर है. अब इसमें देखिए, अगर हम थोड़ा सा नॉन वोलेटाइल सोल्यूट और डाल देते हैं, तो एक और लाइन यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रही हूँ, तो और ज़्यादा क्या होगा, वेपर प्रेशर और कम हो जाएगा. अगर थोड़ा सा और नॉन वोलेटाइल सोल्यूट डालेंगे तो थोड़ा सा वेपर प्रेशर और कम हो जाएगा, तो यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सोल्यूशन जो है और कम हो जाएगा. अगर हम फर्दर और ज़्यादा नॉन वोलेटाइल सोल्यूट डालेंगे तो एक और लाइन जो इसके नीचे आएगी उससे फ्रीजिंग पॉइंट और कम हो जाएगा, और ये जो डिप्रेशन है ये उतना बढ़ता चला जाएगा. लोअरिंग जो डिप्रेशन और फ्रीजिंग पॉइंट है, ये फैक्टर्स जो है बढ़ता चला जाएगा. सो एज क्लियर दैट द डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, दैट प्रॉपर्टी इज डायरेक्टली रिलेटेड विद द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट पार्टिकल. जैसे जैसे हम नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट पार्टिकल बढ़ा रहे हैं तो ये फैक्टर बढ़ रहा है. क्लियर है. सो डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट डिपेंड्स ऑन द कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूट इन द सोल्यूशन एंड इट रिलेटेड टू मोलैलिटी, सेम एज इन एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, दैट आर आल्सो रिलेटेड विद मोलैलिटी. डेल्टा टी एफ डायरेक्टली रिलेटेड टू, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलैलिटी. एज वी चेंज द प्रोपोर्शनैलिटी साइन वी यूज के एफ. तो व्हाट डू यू मीन बाय के एफ? के एफ इज अ कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी एंड ई आल्सो नोन एज मोलर डिप्रेशन कॉन्स्टेंट और क्रायोस्कोपिक कॉन्स्टेंट ऑफ सोलवेंट. एज वी ऑलरेडी डिस्कस, एज नेचर ऑफ सोलवेंट चेंज, द वैल्यू ऑफ के एफ विल चेंज. इफ मोलैलिटी ऑफ सोल्यूशन इज वन मोल पर के जी, देन टी एफ, डेल्टा टी एफ बिकम्स इक्वल टू क्रायोस्कोपिक कॉन्स्टेंट. फ्रॉम दैट वी ईजली डिफाइन के एफ. के एफ मे बी डिफाइन एज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट वेन मोलैलिटी ऑफ सोल्यूशन इज यूनिटी, मीन्स वेन वन मोल ऑफ सोल्यूट डिजोल्व इन वन के जी ऑफ सोलवेंट. हेयर द वैल्यू ऑफ के एफ कैन ऑल्सो बी कैलकुलेटेड बाई यूजिंग दिस थर्मोडाइनमिक रिलेशन, वेयर के एफ इक्वल टू आर गैस कॉन्स्टेंट इन टू एम वन मोलर मास ऑफ सोलवेंट इन टू टी नोट स्क्वेयर, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ प्योर सोलवेंट डिवाइडेड बाई 1000 मल्टीप्लाइड बाई मोलर लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. तो यहाँ से हम के एफ की वैल्यू डिटरमाइन कर सकते हैं, इसकी डेरिवेशन की कोई नीड नहीं है. बट जैसे कि हमने उसमें कहा था एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में, आपको के बी वैल्यू वाटर के लिए लर्न करी थी आपने, 0.52 केल्विन किलोग्राम पर मोल. तो आप यहाँ पे के एफ वैल्यू भी वाटर के लिए लर्न कर लीजिए, 1.86 केल्विन किलोग्राम पर मोल. और यूनिट जो होंगी के एफ की, ये सेम रहेंगी एज दैट ऑफ के बी. बोथ दे आर कॉन्स्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटीज रिलेटेड विद द चेंज इन टेम्परेचर डिवाइड बाई मोलैलिटी. तो यूनिट विल बी सेम, केल्विन पर मोलल, डिग्री सेल्सियस पर मोलल, केल्विन किलोग्राम पर मोलल और डिग्री सेल्सियस किलोग्राम पर मोलल.
क्लियर है? नाउ यूजिंग दिस प्रॉपर्टी वी आल्सो कैलकुलेट द मोलर मास ऑफ सोल्यूट. लेट सी, एज यू नो डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू के एफ एम. एम हेयर इज मोलैलिटी. मोलैलिटी ऑफ सोल्यूशन क्या होती है? नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट इन 1 kg ऑफ सोलवेंट. अगर ग्राम में रखेंगे तो वेट जो होगा सोलवेंट का वो 1000 से डिवाइड हो जाएगा. तो यहाँ पे जो फॉर्मूला बनेगा, इसको अगर हम मोलैलिटी के फॉर्मूले को इसकी जगह रखते हैं मोलैलिटी में, तो इक्वेशन बन जाएगी डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू के एफ, वेट ऑफ सोल्यूट मोलर मास ऑफ सोल्यूट इन टू 1000 डिवाइड बाई वेट ऑफ सोलवेंट इन ग्राम. रिमेंबर यहाँ पे वेट जो है सोलवेंट का ग्राम में रखना है. नाउ फ्रॉम दैट वी ईजली कैलकुलेट मोलर मास ऑफ सोल्यूट, दैट विल बिकम इक्वल्स टू के एफ इंटू डब्ल्यू टू इंटू 1000 डिवाइड बाई डेल्टा टी एफ इंटू वेट ऑफ सोलवेंट. डेल्टा टी एफ हम इस इक्वेशन से निकालेंगे. अगर आपको फॉर्मूले अच्छे से लर्न है तो आप न्यूमेरिकल को ईजिली कर सकते हैं. नाउ नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज एप्लीकेशन ऑफ डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट. फर्स्ट एप्लीकेशन, वी यूज दिस प्रॉपर्टी इन मेकिंग एंटी फ्रीज सोल्यूशन. एंटी फ्रीज सोल्यूशन जैसे कि नेम सजेस्ट कर रहा है, जो फ्रीज ना हो, एंटी फ्रीज, जैसे इन हिली एरियाज या इन सब जीरो वेदर द टेम्परेचर फॉल्स बिलो 0°C, वहाँ टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो जो वाटर प्रेजेंट होता है इन द कार रेडिएटर वो क्या हो जाता है, फ्रीज हो जाता है. तो जो इंजन होता है, इंजन जो होता है वो प्रॉपर जो है उसका हीट जो है वो प्रॉपर सर्कुलेट नहीं हो पाती, तो जिससे जो कार जो होती है वो कैन नॉट वर्क प्रॉपरली, तो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है. तो इसके लिए हमें एंटी फ्रीज करना पड़ेगा उस सोल्यूशन को कि वो फ्रीज ना हो. तो हम एंटी फ्रीज सोल्यूशन यूज़ करेंगे. उसको फ्रीज ना होने के लिए हम क्या करेंगे, उसके अंदर एक सुटेबल अमाउंट ऑफ सोल्यूट ऐड करेंगे वाटर के अंदर, ताकि वो फ्रीज ना हो. जो सुटेबल सोलवेंट ऐड किया जाता है वो है इथाइलिन ग्लाइकोल एडिड इन टू कार. इथाइलिन ग्लाइकोल क्या करता है, वो सोलवेंट की तरह एक्ट, सोल्यूट की तरह एक्ट करता है और फ्रीजिंग पॉइंट को डिक्रीज कर देता है. फ्रीजिंग पॉइंट के डिक्रीज करने से उस टेम्परेचर पे वो जो वाटर होता है कार रेडिएटर में वो फ्रीज नहीं हो पाता. तो फ्रीज नहीं हो पाता तो फिर जो इंजन होता है उसकी जो हीट होती है वो प्रॉपर सर्कुलेट हो पाती है और जो व्हीकल्स हैं वो प्रॉपरली वर्क करते हैं. क्लियर है? तो ये जो मिक्सचर है इथाइलिन ग्लाइकोल का और वाटर का, ये यूज होता है एज ए एंटी फ्रीज सोल्यूशन. नाउ अब ये क्या करता है, जैसे कि अभी मैंने बोला है कि ये जो सोल्यूशन होता है ये फ्रीजिंग पॉइंट को डिक्रीज कर देता है. ठीक है, अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, जैसे मैंने पहले पढ़ाया था जो अल्कोहल, मिक्सचर ऑफ अल्कोहल और वाटर होता है, जो न्यू इंटरेक्शन होती है वो वीक बनती है उसमें, तो उस केस में फिर फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज कैसे हो गया यहाँ पे. बट इन दैट केस आप ये ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमने यूज़ किया इथाइलिन ग्लाइकोल. इथाइलिन ग्लाइकोल एक डाईहाइड्रिक अल्कोहल है, डाईहाइड्रिक. इसका फॉर्मूला होता है CH2OH. तो यहाँ पर जो न्यू इंटरेक्शन होंगी आफ्टर मिक्सिंग इथाइलिन ग्लाइकोल इनटू वाटर, वो इंटरेक्शन स्ट्रॉन्ग होंगी तो दैट मिक्सचर डिक्रीज द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर. क्लियर है? नाउ इन विंटर जो ये सॉल्यूशन होता है कार रेडिएटर में, इसको हम क्या कहते हैं, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन. बट समर में क्या होगा, समर में पहले से ही टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, तो जो वाटर होता है कार रेडिएटर के अंदर वो बॉयल होना शुरू हो जाएगा, उससे भी प्रॉब्लम होगी, उससे भी जो कार होगी कैन नॉट वर्क प्रॉपरली, तो उससे भी हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी. बट इन समर दिस सॉल्यूशन आल्सो वेरी यूजफुल. जैसे कि अब आप देखिए, हमने पढ़ा है कि अगर किसी भी प्योर सॉल्वेंट में कोई सॉल्यूट ऐड करते हैं, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, तो फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाता है. एज फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीजेस तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है. तो जो वाटर 100°C पे बॉयल हो रहा था, अब वो 100°C पे बॉयल नहीं होगा, वो ज़्यादा टेम्परेचर पे बॉयल होगा बाय एडिंग इथाइलिन ग्लाइकोल. तो इथाइलिन ग्लाइकोल ऐड करने से समर में कार रेडिएटर के अंदर जो वाटर होता है वो 100°C से ज़्यादा पे बॉयल होगा, तो उस केस में भी जो इंजन की जो हीट सर्कुलेट हो रही है वो प्रॉपर होगी और कार जो होगी वो प्रॉपर वर्क करेगी, कोई भी व्हीकल जो होगा. तो समर में भी इसकी एडवांटेज है इथाइलिन ग्लाइकोल प्लस वाटर. इन समर दैट मिक्सचर इज नोन एज बॉयल ओवर. इसको हम क्या कहेंगे, बॉयल ओवर.
कि ये बॉइलिंग को बढ़ा देता है, बॉइल पॉइंट को बढ़ा देता है। तो समर में हम इस सॉल्यूशन को कहेंगे बॉइल ओवर और विंटर में हम इसको कहेंगे एज अ एंटी फ्रीज सॉल्यूशन। तो क्लियर है, दिस इज आल्सो एन एप्लीकेशन ऑफ एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। नाउ नेक्स्ट एप्लीकेशन इज इन मेल्टिंग ऑफ आइस ऑन द रोड्स इन हिली एरियाज। एज यू नो इन विंटर और इन हिली एरियाज वेयर इट्स स्नो हैविली, जो आइस होती है वो डिपॉजिट हो जाती है ओवर द रोड्स, तो व्हीकल्स को मूव करने में प्रॉब्लम होती है, सारे ब्लॉक हो जाएंगे रास्ते। तो क्या करते हैं, सोल्ट को स्कैटर्ड कर देते हैं ऑन द रोड्स, इसका वर्ड बाय द आइस। यहाँ पे जो हम यूज़ करते हैं कॉमन सोल्ट यूज़ करते हैं और कैल्शियम क्लोराइड यूज़ करते हैं। सोल्ट के डालने से क्या होगा, देखिए वेन वी स्प्रेड सोल्ट ओवर द आइस, तो ये मिक्सचर बन जाएगा NaCl आइस मिक्सचर, जो इसका फ्रीजिंग पॉइंट होता है इसका होता है -21°C। तो अगर हम NaCl को आइस के ऊपर स्कैटर्ड कर देंगे तो जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा उस मिक्सचर का वो इतना डिप्रेस हो जाएगा, उससे ऊपर ऊपर जो है वो वाटर जो है वो फ्रीज नहीं हो पाएगा, तो ईजिली जो है रोड वो क्लीन हो जाएंगे और फिर आसानी से जो व्हीकल्स हैं वो मूव कर पाएंगे। सिमिलरली कैल्शियम क्लोराइड आइस मिक्सचर, जो इसका इस मिक्सचर का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है बहुत ही लो होता है, इसका मिक्सचर का फ्रीजिंग पॉइंट होता है -55°C। तो अगर आइस के ऊपर हम इन सोल्ट को स्प्रे करते हैं तो ये जो मिक्सचर होता है ये फ्रीजिंग पॉइंट को डिक्रीज, इस मिक्सचर का फ्रीजिंग पॉइंट बहुत लो होता है, इससे ऊपर ऊपर जो है वो आइस स्टार्ट्स मेल्टिंग। एज वी एड NaCl into आइस, जो प्रोसेस होती है मिक्सिंग की वो एक्सोथर्मिक होती है। इन बोथ द केस व्हेन वी एड NaCl और कैल्शियम क्लोराइड ओवर द आइस द प्रोसेस ऑफ मिक्सिंग इज एक्सोथर्मिक। एज वी नो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस में क्या होता है, हीट रिलीज होती है और वही जो हीट होती है वो आइस को मेल्ट करती रहेगी, तो इससे क्या होगा रोड जो होंगे वो क्लीन हो जाएंगे। तो क्लियर है, तो दीज आर द टू मेन इंपॉर्टेंस ऑफ डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट। नाउ वी स्टार्ट आवर नेक्स्ट कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, दैट इज ऑस्मोटिक प्रेशर। एज द वर्ड से ऑस्मोटिक प्रेशर इज द प्रेशर विच इज अप्लाइड टू स्टॉप ऑस्मोसिस। ठीक है, ये प्रेशर क्यों अप्लाई किया जाता है, टू स्टॉप ऑस्मोसिस। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए व्हाट इज ऑस्मोसिस। लेट्स सी, हेयर आई हैव अ यू शेप ट्यूब इन विच टू सॉल्यूशंस वी हैव, टू चैम्बर्स आर प्रेजेंट, इन ए चैम्बर प्योर वाटर इज हेयर और इन बी चैम्बर आई हैव सोल्ट वाटर। हेयर इन बिटवीन दीज टू सॉल्यूशन सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन इज यूज विच सेपरेट दीज टू सॉल्यूशन। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन अलाउ ओनली द फ्लो ऑफ सोलवेंट, अलाउ ओनली द फ्लो ऑफ वाटर। As over a period of time, it is observed that water start flowing from one chamber to another chamber. But actually, it can be happen as water flows from pure water towards salty water, towards solution. Flow of solvent take place from chamber A to B and level of water in this chamber will increases. This flow of solvent molecules from pure water to salt water through semi-permeable membrane is known as osmosis. Or in other word we say that the flow of water from dilute solution to concentrated solution through semi-permeable membrane is known as osmosis. Now, you need to stop this process. अगर हमें इस process को stop करना है तो किस side pressure apply करेंगे, हम उस साइड प्रेशर अप्लाई करेंगे जहाँ पर वाटर का फ्लो हो रहा है। किस साइड आ रहा है वाटर, प्योर वाटर से कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन की तरफ। अगर हम यहाँ पे प्रेशर अप्लाई करते हैं, ये जो प्रेशर हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं टू स्टॉप दिस प्रोसेस, टू स्टॉप ऑस्मोसिस, दैट इज ऑस्मोटिक प्रेशर। इट कैन बी रिप्रेजेंटेड बाई पाई, मैथमेटिक जैसे सिंबल बनाते हैं पाई, वैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो प्रेशर सॉल्यूशन की साइड लगा रहे हैं टू स्टॉप ऑस्मोसिस, to stop the flow of water from chamber A to B is osmotic pressure. One more representation is here, at that here in this chamber pure water, in this chamber salt water, at no osmosis when occurs here in both the sides atmospheric pressure lag raha hai, at both the side atmospheric pressure hai.
अगर अब यहाँ पे जब ऑस्मोसिस स्टार्ट हुई तो वाटर कहाँ फ्लो कर रहा है, प्योर वाटर से सोल्ट वाटर की तरफ। अगर हमें इसको स्टॉप करना है तो जो मिनिमम एक्स्ट्रा प्रेशर हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे दैट इज ऑस्मोटिक प्रेशर फ्रॉम सॉल्यूशन साइड टूवर्ड्स सॉल्यूशन साइड टू स्टॉप ऑस्मोसिस इज ऑस्मोटिक प्रेशर। तो ऑस्मोटिक प्रेशर को कैसे डिफाइन करेंगे, द मिनिमम प्रेशर अप्लाइड दैट विल बी अप्लाइड ऑन द सॉल्यूशन साइड टू प्रिवेंट द एंट्री ऑफ प्योर सॉल्वेंट इनटू द सॉल्यूशन टू स्टॉप ऑस्मोसिस, द मिनिमम एक्स्ट्रा प्रेशर दैट हैज टू बी अप्लाइड ऑन द सॉल्यूशन साइड टू स्टॉप ऑस्मोसिस टू स्टॉप द फ्लो ऑफ प्योर वाटर टू स्टॉप द फ्लो ऑफ सॉल्वेंट इनटू सॉल्यूशन इज ऑस्मोटिक प्रेशर। क्लियर है? नाउ वन मोर थिंग, व्हाट हैपन इफ प्रेशर हायर देन ऑस्मोटिक प्रेशर इज अप्लाइड ऑन द सॉल्यूशन साइड। अगर हम एक थोड़ा सा लिटल बिट और एक्स्ट्रा प्रेशर पी सॉल्यूशन साइड पे अप्लाई कर देते हैं जो कि ग्रेटर होगा ऑस्मोटिक प्रेशर से, तो उस केस में क्या होगा, अब आप देखिए, इंस्टेड ऑफ फ्लोइंग सॉल्वेंट इनटू द सॉल्यूशन सॉल्वेंट फ्रॉम द सॉल्यूशन स्टार्ट फ्लोइंग इनटू द प्योर वाटर। अगर हम ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर सॉल्यूशन की साइड अप्लाई कर देंगे तो सॉल्वेंट सॉल्यूशन के अंदर से फ्लो करना शुरू कर देगा टूवर्ड्स प्योर वाटर, तो दैट प्रोसेस इज नोन एज रिवर्स ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस था फ्लो ऑफ सॉल्वेंट टूवर्ड्स सॉल्यूशन साइड, बट इफ वी अप्लाइड प्रेशर ग्रेटर देन ऑस्मोटिक प्रेशर टूवर्ड सॉल्यूशन साइड सॉल्वेंट फ्रॉम द सॉल्यूशन स्टार्ट फ्लोइंग इनटू द प्योर सॉल्वेंट, तो दैट प्रोसेस इज रिवर्स ऑस्मोसिस। सारा सॉल्वेंट जो है वो प्योर सॉल्वेंट की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देगा, रिमेन्स बिहाइंड द सॉल्ट, तो सॉल्ट यहाँ पे सेपरेट हो जाएगा। तो दैट टेक्निक इज आल्सो यूज्ड इन डीसैलिनेशन ऑफ सी वाटर। डीसैलिनेशन मींस रिमूवल ऑफ सॉल्ट फ्रॉम द सी वाटर, बट एज वी रिमूव द वाटर फ्रॉम द सी वाटर, क्लियर है कि अगर हम इस टेक्निक के थ्रू डीसैलिनेशन करते हैं सी वाटर की, तो रिवर्स ऑस्मोसिस के थ्रू सारा जो सॉल्वेंट होता है फ्रॉम द सॉल्टी वाटर वो प्योर वाटर की तरफ आता रहेगा और सॉल्ट जो है वो यहाँ पे बच जाएगा, तो इससे हम जो है सॉल्ट को रिमूव कर सकते हैं फ्रॉम द सी वाटर। क्लियर है? तो हेयर हमें जो प्रॉपर्टी पढ़नी है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, वो है ऑस्मोटिक प्रेशर। तो यहाँ पे आप एक और चीज़ देखिए, अगर यहाँ पे मैं कंसंट्रेशन सॉल्यूशन की बढ़ा दूँ, थोड़ा सा और अगर इसमें सोल्ट डाल दे तो सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी। जैसे ही सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन बढ़ेगी तो और ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करना पड़ेगा सॉल्यूशन साइड पे टू स्टॉप ऑस्मोसिस, बिकॉज एज वी इंक्रीज द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन फ्लो ऑफ सॉल्वेंट बिकम मोर। एज द कंसंट्रेशन डिफरेंस बिटवीन द टू सॉल्यूशन इज लार्ज द प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस बिकम फास्ट एंड हाई प्रेशर विल बी रिक्वायर्ड। इस सॉल्यूशन को जितना ज़्यादा कंसंट्रेटेड करते जाएंगे बाय एडिंग मोर एंड मोर सॉल्यूट, तो उतना ज़्यादा हमें यहाँ पे प्रेशर अप्लाई करना पड़ेगा टू स्टॉप दिस प्रोसेस। तो फ्रॉम दिट इट इज़ क्लियर दैट ऑस्मोटिक प्रेशर इज डायरेक्टली रिलेटेड विद द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल। सो इस प्रूव्स दैट ऑस्मोटिक प्रेशर इज अ कोलिगेटिव प्रॉपर्टी डायरेक्टली रिलेटेड विद द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। नाउ मैथमेटिकली ऑस्मोटिक प्रेशर को हम किससे रिलेट कर सकते हैं, एट रिलेट विद द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन एंड व्हेन इट इज ट्रू इट कैन आल्सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल विद द टेम्परेचर। एज वी नो एज वी इंक्रीज द टेम्परेचर काइनेटिक एनर्जी ऑफ मोलिक्यूल्स इंक्रीजेज, तो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स इंक्रीजेज, तो ऑस्मोसिस बिकम फास्टर, तो ऑस्मोटिक प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर एज वेल एज कंसंट्रेशन। नाउ सी दिस, इन दिस ऑस्मोटिक प्रेशर कंसंट्रेशन हेयर वी यूज मोलैरिटी बिकॉज ऑस्मोटिक प्रेशर मेजर्ड एट रूम टेम्परेचर और मोलैरिटी कैन बी मेजर्ड एक्यूरेटली एट रूम टेम्परेचर। बट इन अदर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी एज वी स्टडी इन एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट इन डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट वी यूज मोलैरिटी हेयर, बट इन दैट वी यूज मोलैरिटी, आपको याद रखना है ठीक है। एज मोलैरिटी रिप्रेजेंट एज सी कंसेंट्रेशन, तो पाई डायरेक्टली रिलेटेड विद द सी इंटू टी, प्रपोर्शनैलिटी साइन हम यहाँ पे हटाएं तो एक कॉन्स्टेंट लगेगा आर, आर इज अ यूनिवर्सल गैस कॉन्स्टेंट एज यू नो, तो यहाँ से ऑस्मोटिक प्रेशर इक्वल किसका जाएगा सी आर टी। सी हेयर इज मोलैरिटी, मोलैरिटी क्या होती है, नंबर ऑफ मोल्स इन वन लीटर ऑफ सोल्यूशन, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट इन वन लीटर ऑफ सोल्यूशन,
सी की जगह अगर हम ये रखें आर गैस कॉन्स्टेंट, टी टेम्परेचर, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन या किस में रखनी है लीटर में, ये ध्यान रखना है आपको। एन क्या है नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट, आर गैस कॉन्स्टेंट, टी टेम्परेचर मस्ट बी इन कैलविन। आर आर यहाँ पे हम दो यूनिट यूज़ करेंगे आर की, या तो हम वैल्यू यूज़ करेंगे इसकी 0.083 लीटर बार कैलविन इनवर्स मोल इनवर्स, और अगर आपका प्रेशर हमें एटमोस्फेरिक प्रेशर हमें निकालना है तो 0.0821 लीटर एटमोस्फेयर पर कैलविन पर मोल। अगर हमें इस प्रॉपर्टी की हेल्प से मोलिकुलर मास निकालना है सोल्यूट का तो भी हम निकाल सकते हैं बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला। हेयर नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट क्या होगा, गिवन वेट ऑफ सोल्यूट डिवाइड बाय मोलर मास ऑफ सोल्यूट। इफ वी चेंज दिस नंबर ऑफ मोल्स देन इक्वेशन बिकम्स पाई इज इक्वल टू डब्ल्यू टू इंटू आर इंटू टी डिवाइड बाई एम टू इंटू वी। हेयर डब्ल्यू टू गिवन वेट ऑफ सोल्यूट एंड एम टू इज द मोलर मास ऑफ सोल्यूट। सो वन न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन ऑस्मोटिक प्रेशर इज हेयर विच इज फ्रॉम एन सी आर टी सोल्ड एग्जाम्पल। लेट्स सी 200 ml ऑफ सोल्यूशन ऑफ प्रोटीन एज वेयर वी यूज अ पोलीमर हैविंग हाई मोलिकुलर मास प्रोटीन कंटेनिंग 2 gram प्रोटीन हैज़ ऑस्मोटिक प्रेशर 2.5 × 10⁻³ एट 27°C। फाइंड द मोलर मास ऑफ प्रोटीन, हेयर सोल्यूट इज प्रोटीन, तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है m2 मोलर मास ऑफ सोल्यूट। क्या दी गिवन है हमें वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन 200 ml चेंज इंटू लीटर 200 डिवाइड बाय 1000 लीटर 2 gram प्रोटीन वेट ऑफ सोल्यूट 2 gram ऑस्मोटिक प्रेशर यहाँ पे गिवन है हमें सोल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर पाई कितना है 2.5 × 10⁻³ हेयर टेम्परेचर इन कैलविन चेंज टेम्परेचर चेंज इंटू कैलविन बिकम्स 300 kelvin। वेन वी अप्लाई फॉर्मूला विच इज डब्ल्यू टू आर टी डिवाइड बाई एम टू इंटू वी इन लीटर, तो यहाँ पे डब्ल्यू टू क्या है 2 आर। अगर हमें ऑस्मोटिक प्रेशर बार में यूज़ है तो हम कौन सी यूनिट यूज़ करेंगे आर की 0.083 टेम्परेचर 300 kelvin मोलर मास हमें फाइंड आउट करना है वॉल्यूम 200 1000 ऊपर चला जाए। यहाँ से अगर हम सोल्व करते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर के लिए तो व्हेन वी सोल्व इट द वैल्यू कम्स आउट टू बी वेरी हाई 61,039 gram पर मोल। हेयर वी यूज मोलर मास, तो यूनिट आपको ध्यान रखनी है ग्राम पर मोल यूज करना है। प्रोटीन एज हैव हाई मोलिकुलर मास, तो यहाँ पर जो मोलिकुलर मास सॉरी जो मोलिकुलर मास आएगा वो कितना आएगा यहाँ पे इतना आएगा। यहाँ पर पाई भी हम वैल्यू रखेंगे 2.5 × 10⁻³ और फिर यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे एम टू जिस कम्स आउट टू बी दिस। नाउ वन मोर इम्पोर्टेंट पॉइंट अबाउट ऑस्मोटिक प्रेशर दैट इज इट्स एडवांटेज, इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑस्मोटिक प्रेशर इज प्रेफर्ड कोलिगेटिव प्रॉपर्टी देन अदर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, इट हैज़ सम एडवांटेज। नाउ सी आर दीज एडवांटेज, फर्स्ट इट्स वैल्यू इज लार्ज इन मैग्नीट्यूड बिकॉज यू आर मेजरिंग एब्सोल्यूट वैल्यू, बिकॉज इट इज़ एन एब्सोल्यूट वैल्यू, इट इज़ नॉट अ रिलेटिव वैल्यू। एज वी स्टडी अदर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट रिलेटिव लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर दीज आर द डिफरेंस दीज वैल्यूज आर वेरी स्मॉल बट दीज वैल्यू इज एन एब्सोल्यूट वैल्यू बिकॉज इट कैन बी मेजर्ड डायरेक्टली। तो दीज वैल्यू इज एब्सोल्यूट वैल्यू बट दीज वैल्यू इज अ रिलेटिव वैल्यू सो इट इज़ मोर यूजफुल। नेक्स्ट ऑस्मोटिक प्रेशर मेजर्ड एट रूम टेम्परेचर सो इट हैज़ मोर अनदर मोर एडवांटेज। अदर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी एज वी सी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट आइदर वी इंक्रीज आइदर सोल्यूशन एलिवेट हो रहा है बॉइलिंग पॉइंट या फिर डिप्रेस हो रहा है बट दैट प्रॉपर्टी गिव एब्सोल्यूट वैल्यू एक्यूरेटली मेजर्ड एट रूम टेम्परेचर। नाउ नेक्स्ट प्रॉपर्टी दिस आल्सो हैव एडवांटेज एंड प्रेफर्ड फॉर बायोमोलिक्यूल्स। ऑस्मोटिक प्रेशर कैन आल्सो यूज फॉर बायोमोलिक्यूल्स एंजाइम्स प्रोटीन्स एंड अदर मोलिक्यूल्स।
एज बायोमोलिक्यूल्स आर इफेक्टिव बाय टेम्परेचर, दे आर टेम्परेचर सेंसिटिव, सो वी मेजर्ड ओस्मोटिक प्रेशर फॉर बायोमोलिक्यूल एक्यूरेटली. अगर हम इसमें एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट यूज़ करें तो मे बी हो सकता है एंजाइम डीनेचर्ड हो जाए. अगर हम ये वाली प्रॉपर्टी यूज़ करें डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट तो मे बी एंजाइम डीएक्टिवेट इनएक्टिव हो जाए. सो एज बायोमोलिक्यूल्स आर टेम्परेचर सेंसिटिव, सो कॉम्प्लिकेशन जो है इन केस ऑफ ऑस्मोटिक प्रेशर जो वो कम आएंगी. तो वी कैन मेजर्ड ईजली ऑस्मोटिक प्रेशर यूजिंग दैट बायोमोलिक्यूल एंजाइम प्रोटीन्स. अगर हम इनको यूज़ करें तो ऑस्मोटिक प्रेशर से हम ईजिली मेजर कर सकते हैं इन प्रॉपर्टीज़ की जो मोलर मास वगैरह होगा. नाउ नेक्स्ट अनदर मोर थिंग, इट इज़ ऑल्सो यूज फॉर पोलीमर्स. पोलीमर्स आर मैक्रोमोलिक्यूल्स हैविंग लार्ज मास. एज वी नो ऑस्मोटिक प्रेशर किसके इक्वल होता है, वेट ऑफ सोल्यूट आर मल्टीप्लाई टी मोलर मास ऑफ सोल्यूट इंटू वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन इन लीटर. हेयर वी सी मोलर मास ऑफ सोल्यूट इज इन्वर्सली रिलेटेड विद ऑस्मोटिक प्रेशर. एज पोलीमर हैव लार्ज मास सो इट्स वैल्यू कम्स आउट टू बी स्मॉल. एंड सिमिलरली इन अदर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी मोलिकुलर मास इज इन्वर्सली प्रपोर्शनल टू दिस प्रॉपर्टी. बट इन दैट केस अगर यहाँ पे ये वैल्यू पॉलीमर के केस में ज़्यादा है तो ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू कम आएगी, बट इट इज़ मेजर डायरेक्टली तो इतनी कम नहीं होगी एज कम्पेयर टू दिस प्रॉपर्टी. इन दिस प्रॉपर्टी अगर पॉलीमर के केस में हम इन प्रॉपर्टीज़ को रखते हैं तो मोलर मास यहाँ पे बहुत ज़्यादा है तो ये वैल्यूज़ ऑलरेडी बहुत ही कम है क्योंकि यहाँ पे हम चेंज मेज़र करते हैं. बट अगर पॉलीमर्स के केस में यहाँ मोलर मास ज़्यादा है तो ये प्रॉपर्टी और कम हो जाएंगी. तो वी कैन नॉट मेजर कैन नॉट यूज दिस प्रॉपर्टी इन केस ऑफ पोलीमर. वी यूज़ ऑस्मोटिक प्रेशर इन केस ऑफ पोलीमर्स. तो क्लियर है. तो ऑस्मोटिक प्रेशर इज़ ए प्रेफर्ड यूनिट देन अदर कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज इन केस ऑफ फॉर मेजरिंग मास ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल्स और बायोमोलिक्यूल्स. क्लियर है. सो यहाँ तक हमने अब कराया. नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस्ड बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ऑफ ऑस्मोसिस एंड अ न्यू टॉपिक वेंट ऑफ फैक्टर. क्लियर है. थैंक यू.